गुड इवनिंग। यस सर, खुद भी एक डॉक्टर हैं और हमारे पास में आए थे। इनको प्रॉब्लम थी, एमआरआई जब हुआ था इनका L4 L5 और L5S1 के बीच में डिस्बर्स था, एक जगह हर्निएशन भी थी और नर्व कंप्रेस कर रहा था, जिसकी वजह से इनको रेडिएटिंग पेन आ रहा था पैरों में। और जो एक्सरे कराया था इन्होंने, एक्सरे भी कराया था और एमआरआई भी कराया था, उसमें स्क्लेरोसिस भी था। स्क्लेरोसिस थोरेसिक एरिया में राइट साइड की तरफ था और जो हमारा लंबार एरिया है उसमें लेफ्ट साइड की तरफ इनका स्क्लेरोसिस था। स्क्लेरोसिस होने की वजह से पूरा जो हमारा सैक्रोइलियक जॉइंट है, लंबोसेक्रल जॉइंट है, ये पूरा डिस्टर्ब था। दिस एरिया वाज अफेक्टेड। इनका नर्व भी कंप्रेस हो रही थी, जिसकी वजह से इनको प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग में काफ़ी पेन आ रहा था, बहुत तकलीफ में थे। और एसआई जॉइंट में रोटेशन भी हो रखा था। तो हमने अभी बहुत ज़्यादा इनका ट्रीटमेंट नहीं किया है, मेरे ख्याल से 5-6 सेटिंग्स हुई होंगी और उसमें सब स्पेशल मैनेजमेंट किया, इनका एडजस्टमेंट किया हमने, कपिंग थेरेपी भी करी और मोबिलाइजेशन किया। और अभी सर को बाहर जाना है तो हम इनका एक फीडबैक वीडियो ले रहे हैं। आप थोड़ा अपना ब्रीफ दीजिए सर, आपको क्या क्या दिक्कत थी, कैसे थी? और मैं जब यहाँ पे आया था तो मेरे को कमर में बहुत ज़्यादा दर्द था। मैं लॉन्ग स्टैंडिंग आवर्स ओपीडी में नहीं खड़ा हो पाता था। हर 5 मिनट मुझे बैठना पड़ता था क्योंकि मेरा पैर इतना दर्द करता था कि इसलिए मुझे अनकॉन्शियस फीलिंग आती थी। तो मैंने सर क्लिनिक का बाकी लोगों से बहुत अच्छा पॉजिटिव फीडबैक लिया। तो माई सेल्फ एज अ डॉक्टर फ्रॉम अपोलो आई विजिटेड हिज क्लिनिक एंड सर ने जो ट्रीटमेंट किया मेरे को, 3rd सीटिंग मुझे बहुत आराम मिल गया था। तो अब मैं जहाँ जाता हूँ, इनफैक्ट मैं ड्राइव भी नहीं कर पाता था अच्छे से। अब आई कैन ड्राइव वेरी सेफली, वेरी इजली। बैठने में भी पेन नहीं आ रहा, आई कैन सिट अपराइट वेरी इजली और स्टैंडिंग में भी कोई पेन नहीं है। तो सर ने बहुत मेहनत की है। Very good use of manipulative techniques that gives a very good relief to the patient, and I am very fully much satisfied. I would recommend others to go for this. And first of all, सबसे चीज़ या कोई मेडिसिन, कोई स्टेरॉइड्स, कोई एंटी-इंफ्लेमेटरी एडवाइस सर ने नहीं किए थे। थैंक यू सर। तो सर ने बिल्कुल एक मैनिपुलेटिव और एक्सीलेंट कायरोप्रैक्टिक टेक्निक से मेरा एडजस्टमेंट किया, मुझे बहुत रिलीफ है उससे। ठीक, थैंक यू सर। सर अभी हमारे पास आने के पहले और भी जगह कई डॉक्टर्स को दिखाए थे। हम किसी का नाम नहीं लेते सर वीडियो में, डोंट टेक एनी बडीज नेम। जस्ट आप मेरे को बताइए कि आपने जो किसी डॉक्टर ने आपको इंजेक्शन के लिए भी बोला, सर्जरी के लिए भी बोला, आप कहीं फिजियोथेरेपिस्ट, बहुत सीनियर फिजियोथेरेपिस्ट हैं, किसी का हम नाम नहीं लेंगे, किसी का डॉक्टर का नाम नहीं लेना चाहिए हमें, उनके पास भी गए तो आप जो एक मेरे पास आए थे तो काफ़ी डिसअपॉइंटेड भी थे। आपने इंजेक्शंस भी लिए थे, सर ने ऑलरेडी इंजेक्शंस लगा चुके हैं। वो सब थोड़ा सा हम जानना चाहते हैं आपके बारे में कि वो थोड़ा हिस्ट्री आप मेरे को ब्रीफ करिए। मैं काफ़ी फिजियोथेरेपिस्ट के पास गया हूँ और काफ़ी ऑर्थोपेडिक सर्जन्स को मैंने बाहर ओपीडी कंसल्ट किया था लखनऊ में। तो एवरीबडी एडवाइज मी फॉर द सर्जरी और स्पाइन डायसेक्टमी बोला करने को। तो सीधे उससे मैं थोड़ा डीमोटिवेट भी हो गया था। तो यंग एज है, यंग एज में सर्जरी कराने तो बेसिकली आई डिडंट गिव अप। तो मैं बहुत ही मतलब उस समय सिचुएशन में था कि मतलब मैं लग रहा था कि मैं डिप्रेस्ड हो जाऊँ। जी जी। तो सबसे अच्छी बात, जब मैं यहाँ पे आया, कोई इंजेक्शन नहीं, कोई कुछ नहीं, सीधे सर ने अपने बेस्ट एक्सपीरियंस से मेरे को ठीक किया। और आई वुड रिकमेंड टू गो फॉर दिस क्लिनिक बिकॉज स्टे अवे फ्रॉम सर्जरी, स्टे अवे फ्रॉम मेडिसिन। चलिए बहुत अच्छा सर। ये जो एडवांस टेक्निक है, अभी काफ़ी एडवांस चीज़ें आ गई, कायरोप्रैक्टिस, एडजस्टमेंट और बाकी चीज़ें, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? सर कायरोप्रैक्टिक टेक्निक बिल्कुल एक अलाइनमेंट टेक्निक है जो स्पाइन, बॉडी, एनाटॉमी को बिल्कुल अच्छे से अलाइन कर देती है और 40 to 45% रिलीफ मिल जाता है। जी जी, ये मैं यहीं पे एक्सपीरियंस किया। अच्छा, हमारे पास कैसे आए थे सर आप? सर मैंने पॉजिटिव फीडबैक लिया पेशेंट्स का। यूट्यूब वीडियोस इतने अच्छे हैं आपके, इतने अच्छे रेफरेंसेस हैं, तो आई जस्ट केम हियर। जिस दिन मैं आया था तो आई वाज लाइक कैन नॉट स्टैंड मैं, और आज आई कैन इवेंचुअली सिट अपराइट एंड आई कैन स्टैंड वेरी इजीली एंड आई कैन सिट डाउन वेरी इजीली। टोटल कितने परसेंट आपको रिलीफ लग रहा है? सर 85%। 85% विदाउट मेडिसिन, विदाउट मेडिसिन। और कितना टाइम दिया आपने हमारे पास में? सर 6 विजिट्स। 6 विजिट्स के 6 विजिट्स में 85% रिजल्ट और रिलीफ है सर को। स्टैंड भी कर पा रहे हैं, बैठ भी पा रहे हैं। जब आए थे तो सही में नहीं खड़े हो पा रहे थे इनके हमारे पास में, और प्रूफ है, सारे एमआरआईज हैं। जो भी वीडियोस हम डालते हैं, देखते हैं, अगर किसी को लगता है कि हम फेक वीडियो डाल रहे हैं, आप हमारे पास क्वेरी करिए। सारे पेशेंट का सारे रिपोर्ट्स हमारे पास अवेलेबल हैं, हमारे मोबाइल में भी अवेलेबल हैं, पेशेंट के नंबर हैं, आप चाहें तो उनको कॉल कर सकते हैं, देख सकते हैं। और अगर आपको प्रॉब्लम हो रही तो यू कैन कंसल्ट मी ऑनलाइन। इस वीडियो में आपको हमारा वीडियो नंबर भी डिस्प्ले होगा, उसको देखिए, आप ऑनलाइन कंसल्टेशन करिए और किसी को ज़रूरत है तो ज़रूर रिकमेंड करिए।
एक परमिशन चाहिए, क्या वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं सर? डेफिनेटली सर, प्लीज Thank you, अदर्स sir. भी मोटिवेट होंगे, जी जरूर आएंगे। जरूर। और अभी हम सर का एक एडजस्टमेंट करेंगे और उसके बाद में हमने कपिंग थेरेपी से भी इनका स्क्लेरोसिस मैनेज किया। एज ए प्रोफेशन अगर मैं बात करूं तो सर के केस में मेरे हिसाब से इट वाज ए वेरी चैलेंजिंग टास्क फॉर मी, बिकॉज ही इज़ ए वेरी सीनियर डॉक्टर। और काफ़ी जिन डॉक्टर्स का मैंने नाम नहीं लिया है वो बहुत टॉप लेवल के डॉक्टर्स हैं जिनको दिखा करके मेरे पास आए थे। बहुत टॉप लेवल के फिजियोथेरेपिस्ट हैं जिनको दिखा करके मेरे पास आए थे। उन्होंने गिव अप कर दिया था कि नहीं आप सर्जरी करिए। तो एक जो पेशेंट हमारे पास में क्लाइंट आ रहा है वो ऑलरेडी इतने लोगों को दिखा करके हमारे पास में आ रहा है, एक होप लेकर के आ रहा है। तो इट वाज ए वेरी चैलेंजिंग टास्क फॉर अस टू गिव द इम्प्रूवमेंट, बिकॉज हमारे लिए एक चैलेंज है कि आप अपनी जगह दिखा करके अभी आ रहे हैं हमारे पास में और हमको रिजल्ट देना ही देना है। दूसरी चीज़, इन हिज केस जो प्रॉब्लम थी वो मल्टीपल लेवल की प्रॉब्लम थी। बेसिकली हमारे पास जनरली जो क्लाइंट्स आते हैं उनको डिस्क बल्ज रहता है या हर्निएशन है या उस तरीके की प्रॉब्लम है, या कोई पेशेंट आ रहा है उसको स्कोलियोसिस है, तो वी कैन ट्रीट दैट इजली। बट इन हिज केस द प्रॉब्लम वाज विद द नर्व्स ऑल्सो, विद द डिस्क ऑल्सो, विद द स्पाज्म, मस्कुलर स्पाज्म बहुत ज़्यादा था और स्कोलियोसिस विद स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम थी। तो मुझे सारी चीज़ों के ऊपर काम करना था। वन बाय वन मैंने काम किया। जो भी प्रोफेशनल होंगे, जो भी डॉक्टर होंगे, वो इस चीज़ को समझते होंगे कि हमको डिस्क को भी मैनेज किया हमने, नर्व्स को भी मैनेज किया, स्पाइन का जो अलाइनमेंट है दैट वाज आल्सो डिस्टर्ब, स्कोलियोसिस हो रखा था, स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है वो डिस्टर्ब हुआ। उसकी वजह से जो साइड की मसल्स हैं जिनको हम पैरास्पाइनल मसल्स बोलते हैं, जिस साइड में स्कोलियोसिस रहेगा उस साइड की मसल्स के ऊपर प्रेशर रहेगा, उसमें स्पाज्म आएगा, उसमें पेन रहेगा, इन्फ्लामेशन रहेगा, डेट अफेक्टेड साइड, उसको हमको करेक्ट करना रहता है। साथ ही साइड एसआई जॉइंट का जो रोटेशन था उसको भी करेक्ट किया। तो हमने सारी चीज़ों के ऊपर काम किया और रिजल्ट हमें मिल गया, जिसकी वजह से मैं भी खुश हूँ, सर भी खुश हैं। अभी एक अलाइनमेंट करेंगे और वो भी आपको दिखाएंगे कैसे हम करते हैं। आई एम जस्ट गोइंग टू डू द काइरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट। इनका एक एडजस्टमेंट करेंगे अभी हम। रिलैक्स लेटेंगे सर, बहुत आराम से लेटिएगा, रिलैक्स। अभी लेफ्ट साइड में शॉर्टनिंग हो रखी है, PILM इसको हम बोलते हैं, और इसको अभी मैं कंफर्म कर रहा हूँ। यस, देयर इज रोटेशन इन लेफ्ट PILM। इसके अलावा अगर हम स्कोलियोसिस की बात करें तो सर का जो थोरैसिक एरिया था इसमें राइट साइड की तरफ स्कोलियोसिस था और नंबर एरिया में लेफ्ट साइड की तरफ स्कोलियोसिस था। उसका भी हमने करेक्शन किया है कपिंग थेरेपी के थ्रू कर रहे हैं। उसको हम दिखाते हैं कि कैसे मैनिपुलेशन करते हैं। एकदम आराम से लेटना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स, लूज योर बॉडी। डिस्क्लेमर है इस वीडियो में, डोंट ट्राई इट एट होम। आप सर्टिफिकेशन कोर्स करिए उसके बाद में ही करेंगे, देख करके वीडियो कभी ट्राई नहीं करना है। रिलैक्स रखिए, टेक ए डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड, रिलैक्स। इधर आइए सर, ब्रीथ, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, गुड, फिर से छोड़िए, ठीक, फिर से छोड़िए, रिलैक्स, छोड़िए, टेक ए डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, टेक ए डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, टेक ए डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, ठीक, रिलैक्स। आई एम डूइंग द ट्रांसवर्स ग्लैंड। इट लुक्स वेरी इजी बट दैट इज नॉट दैट मच इजी। जितना वीडियो में दिखता है उतना इजी नहीं है, इसके लिए स्पाइन की डीप स्टडी बहुत ज़रूरी है। इधर लेटेंगे सर, इधर सर, इधर पर। अभी हम देख रहे हैं सर का लेफ्ट लेग। सर देखिए, शॉर्टनिंग, जस्ट लेट जाइए आराम से, रिलैक्स लेटना है, आपको कुछ भी नहीं करना है। ढीला छोड़िएगा, एकदम ढीला छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स, बस, ठीक है। पेट के बल लेटिए। अभी सर के हैमस्ट्रिंग में टाइटनेस काफ़ी थी, मस्कुलर पेन आ रहा था, उसको हम रिलीज़ करने के लिए फेशियल गन का यूज़ कर रहे हैं। एक तरफ गर्दन कर लीजिए, बहुत अच्छे इफेक्ट है इसके भी। जस्ट रिलैक्स, आई एम रिलीजिंग द हैमस्ट्रिंग। कभी भी वीडियो को देख करके टेक्निक्स घर में ट्राई नहीं करनी है। फिजियोज को भी मैं कहूँगा कि डोंट ट्राई इट एट होम अनलेस एंड अनटिल यू आर सर्टिफाइड इन एनी टेक्निक। सर्टिफिकेशन करिए, उसके बाद में करिए, अच्छी बात है।
पोस्ट ट्रीटमेंट सर का फीडबैक रिकॉर्ड करते हैं। अभी आपने वॉक किया सर, कैसा फील हो रहा है आपको? फ्री लग रहा था। फ्री लग रहा है? फ्री चल रहा और बाकी मूवमेंट वगैरह स्पाइन का बिल्कुल सही, स्ट्रेट अलाइनमेंट है और बिल्कुल स्पाइन स्ट्रेट करके भी पेन नहीं हो रहा है। अच्छा लग रहा है? बिल्कुल अच्छा। चलिए बहुत बढ़िया। और कुछ स्पेशल थिंग हमारे लिए कहेंगे? डेफिनेटली वेरी फ्यू फिजियोथेरेपिस्ट get perfect in chiropractic techniques in spine alignment, and sir, Dr. Puneet Chaudhary sir is one of them. His high level of motivation, high level of professional, every staff is dedicated to the patient. So definitely आप यहाँ ज़रूर visit करिए, and I वैसे मैं ठीक होके गया हूँ, अभी सब ठीक होके जाए। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर।